बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नवीद इरशाद डेयरी फार्म की तरफ से। आज हम जानवर की पूंछ के बारे में आपको बताएंगे। अक्सर जानवरों की पूंछ जो है वो नीचे से टूट जाती है और बहुत ज़्यादा खून आने लग जाता है। वो टूटती कैसे है? जब वो जानवर बैठा होता है तो कोई और जानवर उसकी पूंछ के ऊपर पाँव रख देता है। जैसे ही वो पाँव रखता है तो जानवर तेज़ी से खड़ा होता है। बहुत ज़्यादा स्पीड होती है खड़े होने की उसकी, जिसकी वजह से नीचे से पूंछ जो है ना वो टूट जाती है और बहुत ज़्यादा खून आने लग जाता है उस पूंछ में से। उस खून को रोकने के लिए आप ऐसा करें, जल्दी जब आपको पता चले पूंछ टूट चुकी है और खून आ रहा है उसमें, तो आप उसके ऊपर थोड़ा सा ऊपर करके रस्सी बांध दें। ज़ोर से रस्सी, इतनी ज़ोर से रस्सी बांधें कि खून उसका रिसना बंद हो जाए। तो मज़ीद इस ज़ख़म को ठीक करने के लिए हम आपको आगे वीडियो में बताएंगे, और आगे वीडियो पूरी देखें मेरी, और चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन को ऑन करें और कमेंट्स में अपनी राय भी दें। शुक्रिया। आगे चलते हैं वीडियो में।